हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे पास T5 एंड्रॉयड कार स्टीरियो है और इस वीडियो में बताऊंगा आपको यदि आप अपने कार में T5 एंड्रॉयड कार स्टीरियो को इंस्टॉल किए हैं और ब्लूटूथ को कनेक्ट करके या फिर एप्पल कारप्ले या एंड्रॉयड ऑटो को यूज़ करते हुए आप यदि किसी से बात कर रहे हैं कार में, ड्यूरिंग कॉल आपको आवाज़ सुनाई नहीं देता है, जो आपको कॉल कर रहा है उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देता है, तो आपको क्या करना होता है कि आप उस टाइम स्विच कर देते फ़ोन की स्पीकर में और फ़ोन की स्पीकर से आप बात करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाता है T5 एंड्रॉयड कार स्टीरियो में, तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, कार सेटिंग में जाना है, कार सेटिंग, एंड यहाँ पे आपको सिस्टम सेटिंग पे जाना होता है, एंड फैक्ट्री सेटिंग अगेन, एंड पासवर्ड 16176699, देन कन्फर्म। यहाँ पे आपको जाना है कस्टमाइज सेटिंग पर, कस्टमाइज सेटिंग। ये कस्टमाइज सेटिंग के बाद आपको थर्ड ऑप्शन DSP I2S, इसको डिसेबल कर देना है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे इनेबल है, डिसेबल करके आपको सेव कर देना है। ओके, डिसेबल करने के बाद आपको सेव भी करना है, ठीक है। उसके बाद सेव करने के बाद आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, प्लेयर आपका रीस्टार्ट होगा, रीस्टार्ट होने के बाद जब ऑन होगा तो आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो रीस्टार्ट हो रही है और उसके बाद जब ऑन होगा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। थैंक यू।